हेलो एंड वेलकम बैक टू एसएससी टॉक्स। तो इस वीडियो में हम बात करेंगे एसएससी सीएचएसएल 2018 की टाइपिंग शीट के बारे में, क्योंकि आपके मेरे पास में बहुत ज़्यादा कमेंट आ रहे थे कि सीएचएसएल 2018 की टाइपिंग शीट में क्या बहुत ज़्यादा मॉडरेट, इजी या फिर बहुत ज़्यादा हार्ड पैसेज आपको पूछा गया था। एसएससी कैसे पैसेज वहाँ पे पूछती है, क्या वहाँ पे स्पेशल कैरेक्टर इंक्लूड रहते हैं या फिर बिल्कुल सिंपली आपसे पैसेज पूछा जाता है। तो इसीलिए मैंने आरटीआई लगाई थी। ये देख लीजिए आप, आरटीआई की डेट 16 जून 2021 को मैंने आरटीआई लगाई थी और यहाँ पे मेरा रोल नंबर है और यहाँ पे मेरा नाम है। बाकी ये मैंने क्वेश्चन इनसे किया था, प्लीज़ प्रोवाइड मी CHSL 2018 स्किल टेस्ट शीट, और ये मेरा नाम सुभाष कासोट। एंड नीचे आप देख लीजिए डेट ऑफ एक्शन की डेट है 5 जुलाई। 5 जुलाई को यहाँ पे एक्शन लिया गया, इसका मतलब इन्होंने मेरी शीट को प्रोवाइड करवा दिया है। तो ये वीडियो 2019 CHSL कैंडिडेट के लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाली है, क्योंकि उन्हें पता चलेगा कि आखिर एसएससी एक्चुअल में जो टाइपिंग शीट देती है वहाँ पे ऑनलाइन या फिर ऑफलाइन जो भी, तो वो कितना हार्ड रहता है, कितना इजी रहता है। तो ये वीडियो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाली है एसएससी CHSL 2019 के कैंडिडेट्स के लिए, क्योंकि उनका जो स्किल टेस्ट है वो मेरे ख्याल में जो आपका टायर 2 रिजल्ट आएगा उसके 2-3 महीने बाद में कंप्लीट करवा लिया जाएगा ऑनलाइन तरीके से। तो उन्हीं के लिए ये वीडियो मैंने बनाई है। तो आप लोग इस वीडियो को कंप्लीट देखिए और यहाँ पे चीज़ों को पता करिए कि कैसे क्या चीज़ें होती हैं। सो नीचे इन्होंने दे रखा है रिप्लाई डॉक्यूमेंट, एक डॉक्यूमेंट PDF फॉर्म में इन्होंने मेरी शीट प्रोवाइड करवा रखी है। और यहाँ पर मैं CHSL 2018 के सभी कैंडिडेट से रिक्वेस्ट करना चाहता हूँ कि अगर आप आरटीआई के थ्रू अपनी शीट मंगवाना चाहते हैं तो आप सिंपली क्या कर सकते हैं, आरटीआई की वेबसाइट को ओपन करके ये वाला क्वेश्चन लिख के, रोल नंबर लिख के, अपना नाम लिख के अपनी आरटीआई अपनी जो टाइपिंग शीट है वो मंगवा सकते हैं, ताकि और भी बच्चों की हेल्प हो सके। आप उसे मेरे पास में भेज सकते हैं अगर आप चाहे तो, आपकी प्राइवेसी का पूरा ध्यान रखा जाएगा। बाकी इससे बहुत ज़्यादा बच्चों की हेल्प सभी को मिलने वाली है। ऑलराइट, सो अब देखते हैं कि मेरी जो CHSL 2018 की शीट है वो आखिरकार कैसी वहाँ पे मेरे को प्रेजेंट की गई थी। तो ये है आपके सामने, ये है मेरी सीट। यहाँ पे टोटल आपको 1750 की स्ट्रोक यहाँ वहाँ पे देखने को मिले थे। तो यहाँ पे थोड़ा सा इसको चेक कर लेते हैं कि कहाँ कहाँ पे मैंने गलतियाँ करी थी और कहाँ कहाँ पे मैंने यहाँ पे ठीक ठाक से लिखा था। तो चलिए एक बार इसको पढ़ लेते हैं। देयर इज़ नथिंग मोर प्रीशियस देन आवर आइज़ प्रोटेक्शन के लिए मेरे पास में वहाँ पे पैराग्राफ आया था। इट इज़ बिकॉज ऑफ देम वी कैन सी द वर्ल्ड डज आवर work and what not, but due to the lack of knowledge on how to maintain healthy and good eyesight, many people lose their vision and need to wear specs to correct them. With the lifestyle that involves continuing uses of mobile phone and computers, it is high time that we take care of our eyes and maintain good eyesight. A secret to maintaining good eyesight starts from the food on your plate. To avoid vision प्रॉब्लम्स रिलेटेड टू एज सच एज मस्कुलर डिजेनरेशन, यहाँ पे मैंने गलती करी थी। ये मस्कुलर जो वर्ड आपको दिख रहा है, ये देखिए, मस्कुलर की जगह मैंने क्या लिख दिया, एस को यहाँ पे मैंने ओमिट कर दिया। तो इसी कारण यहाँ पे मेरे एरर हो गई। मस्कुलर की जगह मैंने क्या लिख दिया, मैक्युलर। तो ये एक एरर हुई मेरे से। इसके बाद में एंड करेक्टर्स यू नीड टू ऐड न्यूट्रिएंट्स लाइक ल्यूटेन्स, ओमेगा-3 फैटी। और इसके नीचे आप देखिए मैंने एक गलती यहाँ पे और करी थी, फ्रॉम द फूड ऑन योर प्लेट। यहाँ पे आप देखिए ऑन योर प्लेट आता और मैंने क्या लिख दिया, यू प्लेट। तो यहाँ पे ये छोटी मोटी गलतियाँ हो जाती है और इन्हीं से आपकी एरर % वहाँ पे काउंट होती है। आगे देख लेते हैं। 3 फैटी एसिड्स, जिंक, विटामिन C एंड E इन योर डाइट। यू कैन फाइंड दीज nutrients in green leafy vegetables, salmon, tuna, eggs, beans, orange and other citrus fruits. Eating a balanced diet will also help maintain a healthy weight. यहाँ पे शायद इनको भी मैंने ओमिट कर दिया, हेल्प इन मेंटेनिंग, ऐसे हेल्प इन मेंटेनिंग यहाँ पे ऐसा हो सकता था, आई एम नॉट श्योर। दैट lowers the odds of disease such as type 2 diabetes, which is the leading cause of the blindness in adults. First of all, you should avoid unnecessary touching of eyes, but if you feel to itch, then do it with clean eyes. Many germs and bacteria live on hands that can come in contact with you eyes. यहाँ पे फिर से मैंने वही गलती कर दी, योर की जगह मैंने क्या लिख दिया, यू। तो ये एक और एरर काउंट हो गई।
causing eye infection such as bacterial conjunctivitis or pink eye. Rubbing of eye is one of the ways how people catch cold virus germs. Taking a night sleep has several benefits such as it thrives and यहाँ पे फिर से मैंने गलती कर दी, एंड की जगह मैंने क्या कर दिया एंड ANBD, तो फिर से एक एरर परसेंटेज में काउंट हो गया. मेक्स आवर इम्यून सिस्टम स्ट्रोंगर. यू विल फीट द डिफरेंस when you get good night sleep as this rest will enhance the health of your eyes. Smoking causes several health issues like chronic lung diseases, cancer, etc. It also exposes your eyes. यहाँ पे फिर से मैंने वही गलती कर दी, योर की जगह मैंने ओनली क्या लिख दिया यू. तो ये सेम मिस्टेक मैं बार बार यहाँ पे मैंने करीब 3 बार ये मिस्टेक मैंने दोहरा दी है. टू हाई लेवल्स ऑफ ऑक्सीडेविट स्टेट्स. स्मोकिंग इंक्रीजेज द रिस्क ऑफ ए वेराइटी ऑफ हेल्थ कंडीशंस दैट अफेक्ट द आइज. तो यहाँ पे मैंने देख लीजिए आप करीब 3 से 4 वर्ड की मिस्टेक मैंने करी है और उसमें मेरे करीब 1.59 की एरर परसेंटेज यहाँ पे मेरे को देखने को मिला है. ऑलराइट, सो ये था मेरा टाइपिंग शीट और आप इसे काउंट करेंगे तो ये करीब 1750 के अकॉर्डिंग ही वहाँ पे देखने को मिलेगा. सो फाइनली मैं आपको बता दूं कि अगर आपको ये PDF चाहिए तो मेरे आप टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन करके इस PDF को प्राप्त कर सकते हैं. ये PDF वहाँ पे आपको एट फ्री ऑफ कॉस्ट आपको वहाँ पे प्रोवाइड कर दी जाएगी. इसका कोई भी चार्ज वहाँ पे नहीं लिया जाएगा क्योंकि होता क्या है कि आजकल कई चैनल वाले SSC CHSL टाइपिंग के नाम से बहुत ज़्यादा पैसा बना रहे हैं और वो अपना जो एक कोर्स भी होता है कोर्स का नाम करके भी वो लोग बेच रहे हैं. सो ऐसे लोगों के हाथों में आपको बिल्कुल भी नहीं फंसना है. दे जस्ट वांट योर मनी, दैट्स ऑल दे वांट. सो यहाँ पे मैं आपको फ्री ऑफ कॉस्ट सारी चीज़ें प्रोवाइड करवा रहा हूँ. और अगेन मैं आपको बता दूँ कि अगर आपको इसकी PDF चाहिए तो मैं अपने टेलीग्राम चैनल में इसको अपलोड कर दूँगा. सो आई रियली होप कि आपको इस वीडियो से बहुत सारी चीज़ों को पता चला हुआ कि CHSL में टाइपिंग कैसी होती है. और मैं आपको बता दूं कि CGL में भी टाइपिंग ऐसी ही होती है. मैंने CGL 2018 का भी टेस्ट दिया था तो उसमें 1750 से ज़्यादा की स्ट्रोक्स दे रखे थे, करीब 2000 के करीब की स्ट्रोक दे रखे थे. अगर आप चाहोगे तो मैं वो भी RTI के थ्रू मंगवा लूँगा और आपके सामने यहाँ पे प्रेजेंट कर दूँगा. ऑलराइट, सो इस वीडियो में फ़िलहाल के लिए इतना ही. थैंक यू सो मच फॉर वॉचिंग दिस वीडियो एंड हैव ए ग्रेट डे.